बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों गाड़ी है 1998 सुजुकी खैबर। प्रॉब्लम इसमें यह है कि इसका जो रेडिएटर कूलिंग फ़ैन है वो स्लो हो चुका है। ये प्रॉब्लम किसी भी गाड़ी में आ सकती है। मैं सिर्फ आपको ये दिखाना चाहता हूँ कि आपको समझ आ जाए कि क्या मसला होता है और क्यों होता है। तो रेडिएटर कूलिंग फ़ैन आप देख सकते हैं इसमें यहाँ पे लगा हुआ है। ये इसका रेडिएटर है, ये पानी का रेडिएटर है जो कि इंजन को कूल करता है। और यहाँ ये इसका फ़ैन लगा हुआ है, ये पंखा है, ये देख लीजिए। थोड़ा मैं फोकस करने की कोशिश में हूँ। ये देख लीजिए, ये पंखा है इसका, ये फ़ैन है, ये इसका फ़ैन है, ये वाला ये फ़ैन है और ये रेडिएटर है। तो इसकी जो मोटर है वो यहाँ पे लगी हुई है। ये इसके नीचे देखिए, यहाँ पे इसकी मोटर लगी हुई है ये, और यहाँ पे इसका कनेक्टर है, ये वाला कनेक्टर है इसका जो इसको पावर मुहैया करता है। अब ये क्योंकि सब पाइप्स का सिलसिला है, यहाँ पे आपको देखना ज़रा मुश्किल ही होगा। ये देख लीजिए, ये इसका कनेक्टर है। प्रॉब्लम इसमें ये पैदा हो गई है कि फ़ैन स्लो चलता है जिसकी वजह से गाड़ी हीटअप हो जाती है, और ये कॉमन प्रॉब्लम है, अक्सर गाड़ियों में आ जाता है। अब आपने करना ये है कि सबसे पहले तो यहाँ वोल्टेज टेस्ट करने होते हैं इस कनेक्टर पे। आप वोल्टेज टेस्ट कीजिए, अगर वोल्टेज आपके ठीक हो, 12 वोल्ट आ रहे हैं और फ़ैन फिर भी स्लो चल रहा हो, या फ़ैन बहुत ज़्यादा गर्म हो रहा हो, इस सूरत में ये फ़ैन बहुत गर्म हो जाता है, यहाँ हीटअप हो जाता है। तो इस सूरत में आपका जो मोटर है वो ख़राब है। मोटर या तो मेंटेनेंस मांगती है या रिप्लेसमेंट मांगती है। इस सूरत में हम इसकी मेंटेनेंस नहीं करते बल्कि सीधी रिप्लेसमेंट करते हैं। ये देख लीजिए, ये हमारे पास एक रिप्लेसमेंट मोटर है जो कि सेम इसी गाड़ी के लिए यही चीज़ है, और ये सीधी रिप्लेस कर देंगे। यहाँ इसका पर लग जाएगा, यहाँ इसको लगा देंगे और फिर यह मसला हम सॉल्व कर देंगे। मैंने आपको सिर्फ टिप्स दे दी हैं। उम्मीद करते हैं कि आप इस वीडियो में से जो काम करने वाले लोग हैं उनको समझ आ गई होगी। खोलने का तरीका बहुत आसान है। ये चूँकि रेट्रो फिटिंग है, इसकी अपनी फिटिंग नहीं है, तो ये यहाँ से हम प्लास की मदद से इस वायर को खोल लेंगे, यहाँ से इस वायर को खोल लेंगे और इस पाइप को यहाँ से हटा देंगे ताकि ये रास्ता हमारा खुला हो जाए। फिर इसको ऐसे करके यहाँ से हम फ़ैन को निकाल लेंगे। इसका ये कनेक्टर जो है इसको सबसे पहले खोलेंगे, अलग करेंगे इससे, और फिर फ़ैन को निकाल लेंगे। उसके बाद फिर ये मोटर इसमें लगा देंगे और हमारा ये जो सिस्टम है ये मुकम्मल हो जाएगा, और उसके बाद ये फास्ट चलेगा। तो जो मोटर निकलेगी उसके ऊपर मैं मेंटेनेंस करूँगा, वो आपको दिखा दूँगा अपने किसी वीडियो में, किसी और वीडियो में वो आ जाएगी कि किस तरह से मोटर को मेंटेनेंस करते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि इस वीडियो में से कुछ आपको लर्निंग करने का मौका मिला होगा। इसमें हमने कुछ रिपेयर तो नहीं किया, लेकिन आपको दिखाया ज़रूर है, और जो काम करने वाले लोग हैं उनके लिए इशारा ही काफ़ी होता है, वो इशारे से काम कर जाते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आए तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन दबाइए, ऑल पे क्लिक कीजिए ताकि आपको मेरे नोटिफिकेशंस मिलती रहें और आप इस तरह की उम्दा वीडियो से फ़ायदा उठाते रहें। देखने के लिए शुक्रिया।